हेलो पीपल एंड वेलकम बैक। तो आज वापस से पुणे की मौसम को देखते हुए हम निकल गए। यार पता है पुणे का मौसम सच में इतना अच्छा है ना कि घर पे रहा ही नहीं जाता, बस मन करता है घूमते रहे। तो आज हम लोग पता है कहाँ जा रहे हैं? आज हम लोग जा रहे हैं दीघे गाँव। पुणे का जो मौसम है ना वो तुरंत बारिश होने लग जाता है, तुरंत धूप आ जाता है। अभी जब हम लोग निकले थे तो इतना बारिश हो रहा था और उसके बाद थोड़े दूर जाने के बाद ही धूप देखो कितना धूप निकल रहा हुआ है। बट मज़ा बहुत आता है यार इधर घूमने में, सीरियसली। वो गाना है ना, पल में शोला पल में शबनम, कितने रंग बदलती है, वही वाला सिचुएशन हो जाता है। उधर जब हम पहुंचने वाले थे तो हमने किसी का बारात भी इंजॉय कर लिया। मेरा तो मन हो रहा था कुछ उतर के नाचने लग जाऊँ, फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, बेगानी शादी में अब दूल्हा के तो मैंने फिर अपना प्लान कैंसिल कर दिया। और आपको पता है हम लोग अभी पहुंच रहे हैं क्योंकि 3 किलोमीटर हम लोग एक्स्ट्रा चल दिए थे। रास्ता भटक गए थे हम लोग। उसके बाद अभी पहुंच रहे हैं। अभी टाइम हो रहा है 6 बज रहा है। 6 बजे हम लोग पहुंचे दीघे गाँव डैम। This is the dam. यार पर पता है लास्ट टाइम आए थे तो इससे ज़्यादा पानी था। Let's eat some bhutta. भुट्टा खाते हैं। आप कहिए भुट्टा। पूछू को दीजिए। अव्यान ईट बेबी कम। ओह ही इज एंग्री, गुस्सा हो गया है वो। अव्यान आ जाओ। नहीं कैसा है ना? यहाँ पे मैगी भी मिल रहा है और तो और इस बार मंचूरियन भी मिल रहा है। हाँ, और स्वीट कॉर्न मसाला वो जो बना के देते हैं वो भी मिल रहा है। भेल, हाँ भेल भी मिल रहा है। Come on, Puju, you also throw maybe. Throw, Puju, throw. Okay. ये किसको क्या फेंक रहा है? ये देख लो, ये एक बच्चा ताने फेंक देगा। What are you doing? Huh? Washing what? Hand? Oh no. Look here. Would you look here? Done. अभी ये जब हमने वीडियो लिया था ना तो उस समय उतनी बारिश हो नहीं रही थी पुणे में, तो उतना ज़्यादा पानी था नहीं, डैम वगैरह उतने भरे हुए नहीं थे। अभी बस इतना ही पानी था तो मज़ा तो आया, बट उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया जितना हम लास्ट टाइम गए थे तो आया था। ये देखो, ये हमारा लास्ट ईयर का वीडियो है जो हम अगस्त में ही गए थे, तो उस समय जाने लायक था यार।
ये देखो आप व्यू देखो। अभी तो इतना ज़्यादा बारिश हो रहा है कि अभी तो हम जाने का सोच नहीं सकते, बट हाँ लास्ट ईयर ये था, इस टाइम पे बहुत मज़ा आया था। अगर आप जाओ ना तो जुलाई अगस्त के टाइम पर ही जाओ, उधर रहने गाँव का असली मज़ा आने वाला है, जुलाई अगस्त के टाइम पर ही। ये हमारा घूमना फिरना हो गया था ख़त्म और शाम होने वाली थी, तो फिर हम निकल गए घर की तरफ। ये वही होटल है जहाँ पर हमने सुबह में बारात देखा था। तो बाराती सब खाना खाने चले गए, तो हमने भी सोचा कि चलो अब घर चल लिया जाए, तो हम भी अपने घर निकल गए। तो पूरे रास्ता का मज़ा उठाते हुए हम जा रहे अपने घर की तरफ। एंड थैंक यू फॉर शोइंग योर लव टुवर्ड्स आवर वीडियोज़ एंड आवर चैनल। ऐसे ही आप हमेशा सपोर्ट करते रहो।